इस साल की सबसे बड़ी सेल किस शहर में कैनन के ऑफिशियल आउटलेट पे लगी है, ये मैं आपको वीडियो के एंड पे बताऊंगा। मैं आया हूँ कैनन के ऑफिशियल शोरूम पर और यहाँ पर एक बहुत ही ज़बरदस्त सेल जो है वो इंटायर स्टॉक के ऊपर जो है वो लगाई गई है। तो वीडियो को आपने एंड तक ज़रूर देखना है, वीडियो को मिस नहीं करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वीवर्स। एक नई वीडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद नवीद और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स बाज़ार। कैनन कंपनी की ये वॉशिंग मशीन के दो बहुत ही ज़बरदस्त मॉडल और बहुत ही ज़बरदस्त प्राइस के साथ ये पाकिस्तान की मार्केट में अवेलेबल हैं। अब लोकल वॉशिंग मशीन से जो है वो जान छुड़ाएं और किसी बेहतर ब्रांड की जो है वो वॉशिंग मशीन जो है वो इस्तेमाल किया करें। आप देख सकते हैं कि इस वॉशिंग मशीन का जो मॉडल नंबर है CA1225, इस वॉशिंग मशीन का मॉडल नंबर है। दबंग वॉश इसका जो है नाम रखा गया है इस वॉशिंग मशीन का। मटीरियल और क्वालिटी की अगर मैं बात करूं तो बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी का जो है वो वर्जिन प्लास्टिक मटीरियल इस दोनों वॉशिंग मशीन में जो है वो इस्तेमाल किया गया है। और वर्जिन प्लास्टिक मैं आपको बताता चलूं कि फ़्रेश प्लास्टिक जो है वो उसको कहते हैं। 21,400 रुपये इस वाले मॉडल की जो है वो प्राइस है। 12 kg इस वॉशिंग मशीन का जो है वो साइज़ है। आप एक जो है वो वन वॉश में इसमें 12 जो है वो कपड़ों के जोड़े जो हैं वो इसमें वॉश कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी का जो है वो फ़िल्टर इसमें जो है वो दिया गया है। पल्सेटर की जो है वो अगर मैं बात करूं तो हैवी ड्यूटी जो है वो पल्सेटर इसमें जो है वो आपको मिलेगा इस वॉशिंग मशीन में। अगर इसकी वारंटी की मैं बात करूं तो 1 ईयर की इस वॉशिंग मशीन की वारंटी है और बहुत ही ज़बरदस्त इसका जो है वो लिड कवर है। इजी ऑपरेट ऑप्शंस के साथ आपको इसमें जेंटल और दबंग का जो है वो दो ऑप्शन इसमें आप देख सकते हैं कि आपको इसमें मिलेंगे। और तीसरा जो ऑप्शन है वो पॉज का ऑप्शन है। आपने जो है वो अब वॉशिंग मशीन को जो है वो पॉज करना है तो वो भी कर सकते हैं इसमें। और अगर इसके टाइमर की बात करूं तो आप देख सकते हैं कि 15 मिनट तक जो है वो वॉश टाइमर जो है वो आपको इसमें मिलेगा इस वॉशिंग मशीन में। तो अगर मैं आपको कलर की बात करूं तो वाइट और ब्लू कलर का ये बहुत ही ज़बरदस्त कम्बिनेशन में ये वाला मॉडल 21,400 प्राइस के साथ जो है ये अवेलेबल है। यह यहाँ पर जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त इसकी क्वालिटी है इस वॉशिंग मशीन की। और एनर्जी सेविंग है, वाटर सेविंग है और साथ जो है ये डिटर्जेंट जो है वो सेविंग आपका जो है वो कम यूज़ करती है ये वॉशिंग मशीन। और साथ इसके जो है वो दूसरा मॉडल जो है वो भी बहुत ही ज़बरदस्त इसका जो सेकंड मॉडल है आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। 23,200 रुपये उसकी जो है वो प्राइस है। MRP जो प्राइस जिसको बोलते हैं। इसके मॉडल नंबर की अगर मैं बात करूं तो CA1250 इस वॉशिंग मशीन का जो है वो मॉडल नंबर है। वाटर इनलेट का ऑप्शन इसमें आपको मिलेगा और साथ मैनुअल ऑपरेट जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें भी आपको जेंटल दबंग और पॉज का एक बटन जो है वो दिया गया है। और साथ जो है वो बहुत ही खूबसूरत जो है वो बटन्स के जो डिज़ाइन है आप देख सकते हैं इसमें आपको जो है इसका लिड कवर है वो वाइट और ब्लैक कलर के डिज़ाइन में बहुत ही खूबसूरत लुक दे रहा है इस वॉशिंग मशीन को। इसकी भी अगर क्वालिटी की मैं आपको बात करूं तो ये प्योर वाइट कलर में आपको ये वॉशिंग मशीन जो है आप देख सकते हैं कि आपको मिलेगी। और ये इसका भी जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त मटेरियल है इस वॉशिंग मशीन का। पायदार प्लास्टिक जो है इसमें इस्तेमाल किया गया है, वर्जिन प्लास्टिक बेसिकली इसको जो है वो कहा जाता है। कैनन कंपनी की ये वॉशिंग मशीन एनर्जी सेविंग, वाटर सेविंग और डिटर्जेंट सेविंग जो है ये आपकी जो है वो करेगी। इसका भी जो है वो काफ़ी जो है वो ज़बरदस्त किस्म का इसमें आपको जो है वो ड्रम जो है वो मिलता है, वॉशिंग ड्रम जिसमें हम कपड़े डालते हैं। वो बड़ा अच्छा साइज़ है इसका।
12.5 kg इसका साइज़ है। पल्सेटर की अगर बात की जाए तो हैवी ड्यूटी पल्सेटर इसमें इस्तेमाल किया गया है और फ़िल्टर का ऑप्शन भी आपको इसमें मिलेगा। प्योर वाइट प्लास्टिक में ये वॉशिंग मशीन 23,500 रुपये में आपको 23,200 रुपये में सॉरी जो है वो आपको ये वॉशिंग मशीन मिलेगी। ये एमआरपी प्राइस है। इसके ऊपर आपको फर्दर डिस्काउंट जो है वो ऑन द स्पॉट आप किसी भी शॉपकीपर से या कैनन की ऑफिशियल आउटलेट से लेते हैं तो ये आपको फर्दर डिस्काउंट आपको मिल जाएगा इस वॉशिंग मशीन पे। तो ये दोनों मॉडल जो हैं ये बेस्ट मॉडल्स हैं। आप लोकल वॉशिंग मशीन के साथ अगर कंपैरिजन करते हैं और इस वॉशिंग मशीन की प्राइस को, इसके मटेरियल को, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कैनन की ये दोनों वॉशिंग मशीन्स में से जो मॉडल आपको पसंद है वो मॉडल आप ले सकते हैं। अगर आप लोकल वॉशिंग मशीन की तरफ जाते हैं उससे बहुत ज़बरदस्त ये वाले मॉडल्स हैं। फ़िज़िकली आप इनको देखेंगे तो ये आप ख़ुद अंदाज़ा लगा लेंगे कि ये इसकी जो क्वालिटी है, प्लास्टिक की जो क्वालिटी है वो कितनी ज़बरदस्त क्वालिटी के ये दोनों मॉडल्स जो हैं ये आपको पाकिस्तान की मार्केट में कैनन की ऑफिशियल साइट जो है वहाँ से ऑनलाइन अगर आप ऑर्डर करना चाहते हैं तो ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आप इसको कैनन के ऑफिशियल शोरूम से लेना चाहते हैं तो वहाँ पे भी ये दोनों मॉडल्स वॉशिंग मशीन के जो हैं ये अवेलेबल हैं। अच्छा जी, खुशखबरी ये है कि रिसेंटली कैनन कंपनी ने फैसलाबाद में अपना एक शोरूम जो है वो ओपन किया है और उस शोरूम के ऊपर इंटायर स्टॉक के ऊपर अप टू 50% जो है वो सेल जो है वो लग चुकी है। तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर जो है वो आप रब्ता करके कैनन की कोई भी प्रोडक्ट्स जो है वो यहाँ से जो है वो ख़रीद सकते हैं। जज़ाकल्लाह।